गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम लेसन नंबर 10 का अगला टॉपिक पढ़ेंगे, हाउ बर्ड्स फ्लाई। पक्षी कैसे उड़ते हैं। ए bird can fly because it has trembling body boat shape that can cut through the air easily। एक पक्षी उड़ सकता है क्योंकि उसके शरीर सुव्यवस्थित तरीके से मतलब नाव के आकार का होता है जो कि हवा को काटने में आसान होता है। It has wings with feathers that are attached to the body which help to move their wings up and down। उनके शरीर से पंख लगे हुए होते हैं जो कि उसकी मदद पक्षी की मदद करते हैं ऊपर से नीचे होने में। मतलब पक्षी का जो शरीर होता है पंखों से ढका हुआ होता है जो कि उसको ऊपर से ऊपर और नीचे जाने में मदद करता है। इट हैज़ लाइट एंड होलो बोन्स विच रिड्यूस इट्स विंग्स। यह बहुत ही हल्के और खोखले होते हैं जिससे कि उनकी हड्डियां उसके वजन को उठाने में सक्षम होती हैं। द बर्ड्स टेल्स हेल्प टू चेंज डायरेक्शन। पक्षी की जो पूंछ होती है वह दिशा बदलने के लिए मदद करती है। ए बर्ड perched on a tree jumped from and flap its wings many times before it start flying। जब एक पक्षी पहली बार उड़ना सीखता है तो वह पेड़ से जंप लगा करके अपने पंखों को फैलाता है। यह क्रिया वह बार बार करता है जिससे कि वह उड़ना सीख सके। द मूवमेंट ऑफ द विंग्स इज कॉल्ड फ्लैपिंग। जो यह मूवमेंट होता है उसको पंखों का जो यह मूवमेंट होता है उसे सरकना कहते हैं। विंग्स फ्लैपिंग द विंग्स हेल्प बर्ड्स टू मूव हायर इन द एयर। सरकना पंखों में पक्षी की मदद करता है हवा में बहुत ऊंचे तक जाने में। Once the bird reached the correct height, जब एक पक्षी सही दिशा में पहुंच जाता है, it spread its wing to fly। वह अपने पंखों को हवा में फैला लेता है। This is called gliding। इसको ग्लिडिंग कहते हैं, फड़फड़ाना कहते हैं। The birds does not flap its wings as often while gliding। जब पक्षी अपने पंखों को फड़फड़ाता है तब पक्षी अपने पंखों को देखता नहीं है। It use its feet as brake। वह अपने पैंजों का इस्तेमाल ब्रेक लगाने के करता है। जब पक्षी हवा में उड़ता है तो जब उसको कहीं पे उतरना होता है तो वह अपने पंखों को एक ब्रेक के रूप में मतलब किसी भी टहनी को पकड़ने के रूप में काम में लेता है। ओके स्टूडेंट्स, अगर आपको इस पैराग्राफ में कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कल हम पढ़ेंगे फ्लाइटलेस बर्ड। ओके, जो बर्ड्स उड़ नहीं सकती हैं, बस जमीन पे ही रहती हैं। ओके बाय, टेक केयर।